सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा 3 स्टेप जिससे आप अपने पुराने लैपटॉप या डेस्कटॉप को फास्ट कर पाएंगे। फ्रेंड्स, ये आप तीनों स्टेप इकट्ठे भी कर सकते हैं या वन बाय वन भी आप ट्राई कर सकते हैं। सो फ्रेंड, इसमें फर्स्ट स्टेप क्या है, आपका जो सी ड्राइव है उसमें आपने उसको कंप्लीट फॉर्मेट करके देन उसमें एक फ्रेश विंडो को इंस्टॉल करना है। देन उसके बाद में फ्रेंड्स, मैं आपको एक ऊपर आई बटन में वीडियो दे देता हूँ। इसमें मैंने कुछ 5 से 6 कमांड दी है, उसको आपने फ्रिक्वेंटली यूज करना है। यानी कि उसको आप 10-15 दिन में भी यूज कर सकते हो। अगर आपकी यूजेस कम है तो आप एक महीने में भी उसको एक बार कर सकते हो। देन उसके बाद में आपका जो सिस्टम है वो नॉर्मल से थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा। देन हम बात करते हैं सेकंड स्टेप के बारे में। इसमें आपने क्या करना है, आपका जो लैपटॉप या डेस्कटॉप है उसमें आपने पहले अपनी रैम को चेक करना है, आपकी रैम कितनी है। अगर तो आपके सपोज आपके सिस्टम या लैपटॉप में 2 GB रैम है तो आपने उसको 2 से 4 GB कर लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा, आप 2 GB के और स्लॉट लगाने की बजाय एक 4 GB की स्लॉट लेके उसमें इंडिविजुअल एक रैम लगाए, ना कि 2 GB की 2 लगाए। आपकी जो ओल्ड 2 GB है उसको आप सेल कर दें, देन उसके बाद में एक 4 GB की इंडिविजुअल स्लॉट उसमें लगा दें। तो इससे भी आपकी जो सिस्टम की परफॉर्मेंस है वो काफी हद तक बढ़ जाएगी। देन थर्ड स्टेप क्या है फ्रेंड्स, आपका जो लैपटॉप या डेस्कटॉप है उसमें आप SSD को लगा सकते हो। अगर तो आपका फ्रेंड बजट अच्छा है तो आप 512 GB या 1 TB की SSD भी लगा सकते हो हार्ड डिस्क को रिप्लेस करके। देन अगर आपका बजट कम है तो एटलीस्ट यहाँ पर आप एक 120 GB की SSD लेके को उसमें एक ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करें, यानी कि उसको सिंगल पार्टीशन क्रिएट करके उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करें। देन फ्रेंड, अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप उसमें भी हार्ड डिस्क को हटा के उसमें SSD को यूज कर सकते हैं। आपका बजट अगर अच्छा है मतलब यानी कि आप उसमें 500 GB या 1 TB हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। बट वहां पर भी अगर आपका बजट कम है देन आप क्या कर सकते हो, आपकी जो CD ड्राइव होती है उसको निकाल के उसमें एक ऐसी कैडी आती है, कैडी इसको हम बोल देते हैं कैडी ड्राइव, उसको निकाल के हम इसमें अपनी SSD को लगा लेते हैं। देन उसको हम बूटेबल ड्राइव ऐसे यूज कर पाएंगे, यानी कि उसमें हम अकेला ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे, देन आपका जो बाकी का डाटा है वो आपकी हार्ड डिस्क में स्टोर रहेगा। तो ऐसे करके आप अपना जो पुराना लैपटॉप या डेस्कटॉप है उसको फास्ट कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, मेरी जो तीनों टिप्स है आपके पुराने लैपटॉप या डेस्कटॉप को फास्ट करने में आपकी हेल्प करेगी। देन फ्रेंड, अगर आपकी इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप सिंपली दीजिए मुझे कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। देन फ्रेंड, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। देन ऐसे ही नॉलेजेबल और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। So friends, have a good day. Goodbye. Thanks.